का वायर अपने P15 मॉडल पर निकालता हुआ पूरी लच्छी निकाल कर दिखाऊंगा ये किस तरीके से निकलेगी। बच्चे निकल, ये सारा का सारा माल निकल चुका है। तो छील कर दिखाऊंगा कैसे निकलेगा। ये देखिए सारा का सारा माल निकल चुका है। ये देखिए, और किसी भी भाई को मशीन कस्टमाइज करानी हो अपने हिसाब से तो मैं मशीन कस्टमाइज भी कर दूंगा। मैं किसी भी साइज की किसी भी तरीके की वायर की मशीन बनवानी हो और खास